देखो दोस्तों, दुनिया में पाए जाने कुछ यूनिक फ्रूट्स जो शायद, देखो मैंने तो पहले कभी देखना, आपने भी नहीं देखा। देखो ये एक अंडी की तरह है, और ये देखो अंदर से कितना मलाईदार गूदा निकला हुआ है भाई इसका। ये खाने में थोड़ा खट्टा मीठा होता है, बहुत अच्छा होता है। देखो भाई, ये देखो भाई, ये कैसा फ्रूट है भाई। देखने में तो कितना अच्छा लग रहा है भाई। कोई फ्रूट का नाम जानता है तो प्लीज कमेंट जरूर करना। देखो ये चाइना में होता है। ये देखो, ये लीची की तरह लग रही है, बट ये लीची नहीं है। ये लीची नहीं है। वाह, देखने में कितनी स्वीट लग रही है ना।